Sarvodaya Namaskar students. I am Rohit Kumar. Going to move on your first chapter of your science book, which is birds and insects. In previous video, we had talked about the body parts of the birds and the feathers of the bird. हम लोग पिछले वीडियो में बॉडी पार्ट्स ऑफ द बर्ड्स और feathers of the birds के बारे में पढ़े थे. Now we are going to read about the beak of the different birds. हर एक अलग अलग बर्ड्स में अलग अलग उनके बीक होते हैं, उनके बारे में पढ़ने जा रहे हैं. बीक के सो मेनी टाइप्स हैं, जैसे प्रोब बीक, क्रैकर बीक, कर्व बीक, ट्यूजर शेप बीक, सॉफ्ट एंड ब्रॉड बीक, चीजल शेप बीक, हुक्ड बीक, स्ट्रेनर्स और सीयर शेप बीक. इन सब के बारे में हम लोग कुछ कुछ पॉइंट्स पढ़ने जा रहे हैं इस चैप्टर में. नाउ स्टार्टिंग द चैप्टर, मूविंग द टॉपिक, वी आर गोइंग टू रीड अबाउट द बीक्स. बर्ड्स डू नॉट हैव टीथ. बर्ड्स के पास टीथ नहीं होता है, दे हैव बीक्स. उन लोग के पास बीक्स होता है और वो बीक्स के हेल्प से ही खाते हैं और सर्वाइव कर पाते हैं. डिफरेंट बर्ड्स हैव डिफरेंट टाइप्स ऑफ बीक. अलग अलग बर्ड्स के अलग अलग टाइप ऑफ बीक होते हैं. अ बर्ड कैन हैव अ लॉन्ग और शॉर्ट, ब्रॉड और नैरो हुक्ड एंड और फ्लैट बीक. एक बर्ड के पास नैरो, हुक्ड, फ्लैट और अलग अलग तरह के बीक हो सकते हैं. द टाइप्स ऑफ बीक डिपेंड्स ऑन द काइंड ऑफ द फूड दैट द बर्ड ईट. और बीक का जो टाइप है वो उनके खाने पे डिपेंड करता है कि वो कैसा खाना खाते हैं. बीक हेल्प बर्ड्स टू फाइंड फूड एज वेल एज टू ईट इट. बीक्स जो है वो बर्ड्स को फूड को फाइंड करने में हेल्प करते हैं और खाने में भी हेल्प करते हैं. वी कैन टेल व्हाट काइंड ऑफ फूड द बर्ड ईट्स बाय लुकिंग एट इट्स बीक. जैसे बीक को देख के हम लोग बता सकते हैं कि वो जो बर्ड है वो किस तरह का मतलब फूड खाता है. बीक आल्सो हेल्प बर्ड्स टू बिल्ड नेस्ट एंड टू प्रोटेक्ट देमसेल्फ फ्रॉम देयर एनिमीज. बीक जो है वो जो पक्षी का चोंच होता है या फिर बर्ड्स का जो बीक होता है वो उन लोगों को एनिमीज से बचने में भी हेल्प करता है और नेस्ट बनाने में भी हेल्प करता है. नाउ वी आर गोइंग टू read about the types of beak. हम लोग टाइप्स ऑफ बीक के बारे में पढ़ने जा रहे हैं. फर्स्ट वन इज प्रोब बीक. प्रोब बीक क्या है? दिस बीक इज लॉन्ग, स्लेंडर एंड स्ट्रॉ लाइक. ये बीक जो है वो लॉन्ग है, स्लेंडर है और स्ट्रॉ लाइक होता है. विच हेल्प्स द बर्ड्स टू सक नेक्टर फ्रॉम फ्लावर्स. जो कि बर्ड्स को हेल्प करता है नेक्टर को सक करने में फ्लावर से. जैसे में हमिंग बर्ड. हमिंग बर्ड एक ऐसा बर्ड है जिसके पास प्रोब बीक होता है जो फ्लावर से नेक्टर सक करता है उस बीक के हेल्प से. नाउ क्रैकर बीक, इट इज शॉर्ट, थिक, पॉइंटेड एंड कॉनिकल इन शेप. क्रैकर बीक जो होता है वो शॉर्ट होता है, पॉइंटेड होता है और कॉनिकल इन शेप होता है. इट हेल्प्स बर्ड्स लाइक पिजन्स, स्पैरोज एंड पीकॉक्स टू पिक अप एंड क्रश द ग्रेन्स एंड सीड्स. ये जो बीक है वो पिजन्स, स्पैरोज और पीकॉक को हेल्प करता है ग्रेन्स को मतलब खाने में, ग्रेन्स को खाने में हेल्प करता है. नाउ अबाउट कर्व बीक. कर्व बीक किसके पास पाया जाता है? हम लोग के घर में पेट होगा, अगर पेट किसी के घर में पेट होगा पैरेट, तो पैरेट का हम लोग जो बीक देखते हैं, जो चोंच होता है वो क्या होता है? कर्व होता है. इट इज लॉन्ग एंड स्लाइटली कर्व्ड इन शेप. वो लॉन्ग होता है और स्लाइटली कर्व्ड होता है. एग्जांपल पैरेट. पैरेट के पास होता है ऐसा बीक. दिस बीक हेल्प्स बर्ड्स लाइक पैरेट टू क्रैक ओपन नट्स एंड हार्ड फ्रूट्स. ये क्या करता है? ओपन नट्स और हार्ड फ्रूट्स को क्रैक करने में हेल्प करता है और उसको फ्रूट बनाने में हेल्प करता है. इट ऑल्सो हेल्प द पैरेट टू ईट अनराइप मैंगोज. वो अनराइप मैंगोज खाने में भी हेल्प मतलब हार्ड जो भी फ्रूट्स है उसको खाने में वो भी क्या करता है? हेल्प करता है. पैरेट्स ऑल्सो यूज देयर बीक्स टू सपोर्ट देमसेल्फ व्हाइल क्लाइंबिंग ट्रीज. पैरेट्स जो है वो अपना जो बीक यूज करता है जब वो ट्राई मतलब क्लाइंब एक पेड़ से दूसरे पेड़ पे क्लाइंब करता है. नाउ talking about the tuzer shaped beak, it is long and thin in shape. Tuzer shaped beak जो है वो long और thin होता है शेप में. Birds such as hoop pull out insects from the holes in the ground with the help of the beak. जो birds जैसे hoop हो गया वो क्या करता है कि ground में से insects निकाल के अपना खाना वो खाता है और मतलब अपना खाना का मतलब क्या करता है? खाना प्रिपेयर करता है या खाना का इंतजाम करता है ग्राउंड से इंसेक्ट्स को अपने बीक के हेल्प से निकाल के और वही मतलब इंसेक्ट्स को वो खा के सर्वाइव करता है. नाउ सॉफ्ट एंड ब्रॉड बीक. सॉफ्ट एंड ब्रॉड बीक किसके पास होता है? बर्ड्स सच एज स्वैलो एंड स्टिफ एंड हैव सॉफ्ट एंड ब्रॉड बीक्स. बर्ड्स जैसे जो स्वैलो
और स्विफ्ट हो उसके पास ब्रॉड बिक्स होता है। दे यूज द बिक्स टू कैच इंसेक्ट्स एंड फ्लाइज। ये जो बिक के हेल्प से क्या करते हैं, इंसेक्ट्स और फ्लाइज को पकड़ने में पकड़ते हैं और उसको अपना फूड बनाते हैं। देयर मॉथ्स आर स्टिकी फ्रॉम इनसाइड। उनके मॉथ जो होते हैं वो अंदर से स्टिकी होते हैं। तो दिस बर्ड्स फ्लाई विद देयर बिक्स ओपन सो दैट इंसेक्ट्स द फ्लाइज गेट स्टक इनसाइड देयर मॉथ। और ये बर्ड्स जो वो मतलब बिक के हेल्प से ही फ्लाई करते हैं और जो भी इंसेक्ट्स होगा उसको तुरंत इंसेक्ट्स और फ्लाइज जो भी आसमान में उड़ते रहते हैं उसको उस बिक की हेल्प से वो सट करके अपना फूड बना लेते हैं। नाउ चीजल शेप्ड बिक, इट इज अ लॉन्ग स्ट्रॉन्ग एंड स्लेंडर बिक। चीजल शेप्ड बिक जो होता है वो लॉन्ग स्ट्रॉन्ग और स्लेंडर बिक होता है। टैपिंग एट अ टिप, मतलब टिप पे जो टैपिंग करते हैं, मतलब उनके जो टिप पे होता है वो टैपिंग होता है। Birds like woodpeckers eat insects from under the barks of trees using their beaks. Birds जैसे woodpecker हो गया वो इंसेक्ट्स खाते हैं जो ट्री के barks में रहते हैं। मतलब ट्री में हम लोग woodpecker के बारे में सुने हुए हैं कि वो क्या करता है कि अपने बीक की हेल्प से ट्री में होल करता है और ट्री के अंदर जो भी मतलब इंसेक्ट्स छुपे हुए रहते हैं उसको वो फूड बना के खाता है। They also make the holes in their trunk with their beaks. Woodpecker use their long टंग टू पुल इंसेक्ट्स आउट ऑफ दिस होल्स। और क्या करता है, अपना टंग को यूज करता है इंसेक्ट्स को पुल आउट करने के लिए। जब वो पेड़ में होल बना लेता है ट्रंक में तो वो क्या करता है, अपने फिर टंग को यूज करके उस इंसेक्ट्स को बाहर निकालता है। नाउ हुक बिक, बर्ड्स लाइक हॉक्स, ऑल्स, ईगल्स एंड वर्चर्स हैव स्ट्रॉन्ग शार्प एंड हुक बिक्स फॉर टियरिंग द फ्लेश ऑफ स्मॉलर एनिमल्स। बर्ड्स जैसे हॉक्स हो गया, ऑल्स हो गया, ईगल्स हो गया, वर्चर्स हो गया, ये सब के जो बीक होते हैं वो बहुत स्ट्रांग होते हैं और मतलब क्योंकि ये फ्लेश ईटिंग एनिमल है तो उनको फ्लेश को टियर करने में ये बीक जो है हेल्प करता है, मतलब फार्मर में हेल्प करता है। नाउ स्ट्रेनर्स, बर्ड्स, वाटर बर्ड्स लाइक डक्स एंड गीज हैव ब्रॉड एंड फ्लैट बिक। डक्स और गीज के पास ब्रॉड और फ्लैट बिक होता है जो कि उनको हेल्प करता है। वो क्या खा के सर्वाइव करते हैं, वर्म्स, इंसेक्ट्स और वाटर प्लांट्स। ये सब जो है वो फूड जो वाटर में मिलता है वो सब खा के ये लोग सर्वाइव करते हैं। तो बीक्स ऑफ वाटर बर्ड्स आल्सो हैव स्ट्रेनर्स। जो वाटर बर्ड्स के बीक होते हैं उनके पास स्ट्रेनर्स होता है अलोंग द एजेस विद द बर्ड्स टेक इन मडी वाटर, द मड वाटर फ्लोज आउट थ्रू दिस स्ट्रेनर्स। अगर स्ट्रेनर जो होते हैं बीक में अगर वो मतलब मडी वाटर जाएगा तो वो मड जो है वो थ्रो बैक हो जाएगा, मतलब मड जो है मिट्टी जो है वो निकल जाएगा और पानी मतलब बॉडी में चला जाएगा। लिविंग टाइनी वर्म्स और टाइनी वर्म्स जो भी वाटर में होगा वो सब बॉडी में चला जाएगा। प्लांट्स एंड इंसेक्ट्स इन द बर्ड्स माउथ, और प्लांट्स इंसेक्ट्स जो भी कुछ वो अपने मतलब बीक की हेल्प से खाने के लिए उठाते हैं तो उसमें से जो भी मड होगा वो बाहर निकल जाएगा और बाकी सारा सब अंदर चल जाएगा। नाउ स्फीयर शेप्ड बिक। स्फीयर शेप्ड बिक क्या है, बर्ड्स लाइक किंगफिशर एंड हेरोन हैव लॉन्ग एंड पॉइंटेड बिक दैट हेल्प देम टू कैच फिश। बर्ड्स जैसे किंगफिशर और हेरोन जो है वो उनके पास लॉन्ग और पॉइंटेड बिक होते हैं जो कि उनको फिश कैच करने में हेल्प करते हैं। टैडपोल्स एंड फ्रॉग्स फ्रॉम द रिवर्स एंड पॉन्ड्स। टैडपोल्स हो गया, मतलब फ्रॉग का जो बच्चा हो गया या फ्रॉग्स हो गया उनको कैच करने में हेल्प करते हैं। वो सारे बर्ड्स जिनके पास स्फीयर शेप्ड बिक होता है। नाउ